हेलो एवरीवन, लेट्स लर्न दिस इंटरनेशनल मॉडल स्टाइल आई मेकअप ट्यूटोरियल टुडे। तो मैंने सबसे पहले पैलेट लेकर उसमें से ब्राउन शेड पिक किया है ना, क्रीज एरिया पे लगाया है। और आपको ध्यान रखना है, कभी भी आप आई मेकअप कर रहे हो तो आपको कलर्स को पहले प्लेस करना है, देन ब्लेंड करना है, वो भी सर्कुलर मोशन में। तो हमेशा आपका जो कलर होगा वो पॉपअप होकर आएगा, बट उससे पहले आपको बेस लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप बेस नहीं लगाओगे तो वो एग्जैक्ट कलर आपकी आंखों पे कभी पॉपअप नहीं होगा। तो मैंने बेस कर लिया था। यहाँ मैं कट क्रीज बना रही हूँ कंसीलर के साथ, उसको मैं पाउडर के साथ सेट कर रही हूँ एंड देन उसके ऊपर मैं कलर्स प्लेस कर रही हूँ जैसे मैं कर रही हूँ। सो आई मेकअप क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट आईज़ पे डिफरेंट वेज से हमें शो करता है, बट येस आप इसको फॉलो करें। ये इंटरनेशनल मेकअप स्टाइल है, बाहर के इंटरनेशनल मॉडल्स इसको बहुत फॉलो करते हैं। वो कैट आई लुक वगैरह क्रिएट करने के लिए इसको बनाते हैं। सो अगर आपको मेरे ट्यूटोरियल्स पसंद आते हैं और आपको देखना है और भी तो कमेंट करें एंड सब्सक्राइब माई चैनल।